कौन मोड़ पाएगा अनबेंडेबल बार को? यूनाइटेड स्टेट्स मरीन या दुनिया का सबसे ताकतवर कंस्ट्रक्शन वर्कर? लेवल 1 40 kg मरीन सबसे पहले। चलो नाजुक कोलाइयां। ये थोड़ा हिल रहा है ये। चलो अपना बेस्ट करो। ये आसान था। लेवल 2 60 kgs। कम ऑन। ओके ओके ओके। लेवल 3 80 kgs। चलो कर दिखाओ। ओह ओह चलो मोड़ दो इसे, मोड़ दो। ओह ये तुम्हारे लिए बहुत आसान है। लेवल 4 अनबेंडेबल बार 100 kgs का है ये। आज तक सिर्फ एक ही बंदा इस बार को बेंड कर पाया है। अगर इसने किया तो सब्सक्राइब कर लेना। 10 मिलियन तक जाना है हमें। कम ऑन। ओह माय गॉश। ओह हाँ नहीं, चलो तुम भी करो करो। ओह माय गॉड ये कर रहा है। हाँ वाकई। नो मुझे लगता है ये विनर है। ओह माय गॉड अच्छा सब